अस्सलामुअलैकुम वेलकम टू नातिया कलाम रीडर गाइड यूट्यूब चैनल में हमजा इसाक हाजिर हूँ आपके साथ एक बड़ी यूज़फुल वीडियो लेके आ चुका हूँ। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं आज माज़रत करता हूँ कि बहुत दिनों के बाद वीडियो लेके आ रहा हूँ। ये भी मैं किसी के मोबाइल पे वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि मेरे मोबाइल का इशू चल रहा है। और एक और माज़रत करनी थी कि मैंने एक प्लगइन बनाया था और मैंने अपनी कम्युनिटी में और इधर उधर जब भेजा तो मैंने कहा मैंने ट्यूटोरियल अपलोड कर दिया है, मेरे भाई ने बोला है। हाँ, लेकिन ट्यूटोरियल अपलोड नहीं हुआ था, तो इसके लिए भी आप सब लोगों से माज़रत करता हूँ मैं। तो चल लें आज उस ट्यूटोरियल के बारे में देखते हैं कि वो कैसा है, क्या काम करता है और क्या इसका होता है। ठीक है। Extensions. Open game. Smart TV. Manage. Text to image. इसका नाम है टेक्स्ट टू इमेज। इस पर हम क्लिक करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। Apps. Text to image. Text to developer Hamza. Enter text. Max 5000. ठीक है, Developer Hamza Ishaq. डेवलपर हैं। Enter text. Max 5. Image settings. इमेज सेटिंग है, Generate image. जनरेट इमेज, About. अबाउट। Exit. सबसे पहले हम अबाउट देख लेते हैं। About and chat. Blue developer. Hamza Ishaq. Visit our channels and group. ठीक है, Nathia Callum Reader Guide. इस चैनल पे आपको ट्यूटोरियल मिलेगा। इस चैनल पे जैसे आप क्लिक करेंगे ट्यूटोरियल में आप चले जाएंगे। ठीक है, पहली वीडियो आपको ट्यूटोरियल की ही मिलेगी। ठीक है, अभी मैं जो अपलोड कर रहा हूँ करूँगा। ठीक है, Learning with Gulab. इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Join WhatsApp group. ये हमारा ग्रुप है टैग का, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। Close. और यहाँ पे क्लोज कर देते हैं। ठीक है, Text to about. Image set. Enter text. Max 5000. आप एंटर टेक्स्ट Enter your 5000, text. इसमें आप 5000 करेक्टर तक आप लिख सकते हैं। Done. Type here up to 5000 characters. Text box. ठीक है, मैं ज़रा कुछ लिखता हूँ, Functions menu. देखता हूँ कि क्लिप बोलिस्ते में अगर कुछ है तो। Paste. Clip. Enter your text. देखते हैं Clipboard. कि Enter key. Plus 92. Runtime there. Ask Jeff. Runtime. Runtime. Sid. Double. Nuka. Plus. Marina Shack. अपने हिस्से की दोस्ती। अपने हिस्से की दोस्ती। 031 HT. Dilsey. H. Camera. Nupo. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आप सबको इस साल का आखिरी जुमा बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक से दुआ है नया साल हमारे लिए खुशशुमारा और रहमत भरा हो और बरकत में भरा हो। और कोई बीमार है तो उनको सदा, कोई मुश्किल में तो उनकी मुश्किल आसान फरमाए और हम सबको मदीना दिखाए। अब सबसे रिक्वेस्ट है, मैंने यहाँ पर स्टेटस पे यूट्यूब चैनल का लिंक लगाया। ये मेरी इस्लामिक पोएट्री है, इसको सुन के बताएगा कैसे अच्छी लगी तो लाइक भी कीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। जज़ाकल्लाह। Back sans serif background color 1 selected recipient status. Contacts. Send. एक मिनट, इसी को करते हैं। HTTPS. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि। Enter your text. इसी को कर लेते हैं यार। Done. अस्सलाम वालेकुम। Functions menu. देखते हैं ये कितने कैरेक्टर हैं। Selected. Select. Enter your text. Granular select. Selected unchecked. Selected unchecked. Unchecked. Select. Cancel. Select. Cancel. Selected unchecked. Cancel. Enter your text. Done. Function. थोड़ा वेट कीजिएगा, Paste. माजरत है Favorites. Granular editing mode. Enter your text. Granular editing mode custom. क्योंकि मैंने आपको बताया कि मोबाइल मेरा नहीं है तो फिर इसकी थोड़ी सेटिंग भी अजीब है। Granular editing. 7 lines. 608 characters. ओ नो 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 नो, ये तो बहुत बड़ा टेक्स्ट हो गया भाई। अब सबसे Back. Sans serif. Back. अब सबसे रिक्वेस्ट है, मैंने यहाँ पर स्टेटस पे यूट्यूब चैनल का लिंक लगाया। ये मेरी इस्लामिक पोएट्री है, इसको सुन के बताएगा कैसे अच्छी लगी तो लाइक भी कीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। जज़ाकल्लाह। Back. Edit content. Function. Edit content. Click. Cat. OK. Granular editing mode. Sans serif. Edit content. Operand translate. Default. Function. Edit content. Import. Cat. Granular editing. Background color. Edit content. Function. Edit content. Cat. Granular. One selected recipient. Edit वेट content. करें थोड़ा यार, ये Default.
Functions. So edit content. Okay. Granule. Status. Edit operand trans. Default. Function. So edit okay. Granule. Send. Edit content. Functions. So edit okay. अब सबसे रिक्वेस्ट है Paragraphs. अब इसको चेक करते हैं कितने इसके करेक्टर हो चुके हैं। Granular edit. 1 lines. 532 characters. ये अभी भी ज्यादा है। अब Paragraphs. अब सबसे रिक्वेस्ट Edit content. Import. Function. Select. Edit content. Okay. Granular. Paragraph. और कोई बीमार है तो Select 1. Granular. 1 lines. 301 characters. बस ठीक है। Okay. Cancel. Okay. Enter your saved. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? ठीक है, Done. यहाँ पे मैंने सेव कर लिया है। अब मैं इसको Text. Enter text. Max ठीक है। 5000. Image settings. इमेज सेटिंग में चलता हूँ। Image setting. Select ratio. Item 3 of 3 ratio. Square 1 1. Ratio. Landscape 16:9. यूट्यूब साइज ये देखें, उर्दू में भी बताएगा। ठीक है, Ratio. Portrait 9:16. टिकटॉक और रेल साइज Selected ratio. Square 1 1. चौरस साइज Ratio. Landscape 16:9. यूट्यूब साइज चलो यूट्यूब साइज देख लेते हैं। Image setting. Item 1 of text. Base color. Item 2 of 30 white. सफेद वाइट है। Pop-up window. Selected white. Red. सुर्ख ये देखिए, आपको इंग्लिश में भी बता रहा है और उर्दू में भी बता रहा है कलर। ठीक है, Green. Blue. Yellow. नीला Green. हरा ग्रीन कर देते हैं। Image setting. Item 4. Base color. Item 1 of 30 black. अच्छा देखें, काला मुझे नहीं पता कि इसमें कौन सा कलर सेट होगा, कैसे होगा, लेकिन बस मैंने वैसे आपको दिखाने के लिए इसको बनाना है, तो मैं अब कर लूँ। ठीक है, Pop-up window. Select white. Red. Green. Blue. Cyan. Yellow. فيلا Cyan. أسمني Magenta. غوانين Orange. مالطا ऑरेंज कर देते हैं। Image settings. Item 9 of 30. Text effect. Item 1 of 7. None. अब टेक्स्ट इफेक्ट है। Pop-up window. Selected none. Shadow effect. سايدا ريفك Neon glow. جمكيلي روش Soft blur accent. لكاد هندي لا إثر 3D deep shadow. इसको करते Image हैं। setting. Item 5 of यार 70. हमारे 3D deep टीटीएस का भी shadow. मसला बन गया। Border. Item 1 of 6. None. Pop-up window. Select simple border. Double line border. डबल लाइन कर देते हैं। Image setting. Item 3 of 6. Item 4 of 5 large. Pop-up window. Extra small. بد جهوتا Small. جهوتا Medium. درمياني Selected large. برا Extra large. بد برا Image setting. Item 2 of 4 bold. Pop-up window. Normal. Selected bold. Italic. Bold italic. موتا وترجها ठीक है, ये Image कर setting. दें। Item 4. Item 1 of 3 JPG. आप ये भी देख सकते हैं। Select PNG. Selected JPG. WEBP. ठीक है, Selected JPG. Image setting. Item save settings. आप सेव सेटिंग यहाँ पे करते हैं। Text to image settings. Generate image. About. Generate image. अब सिंपल मैंने अबाउट तो आपको दिखा दिया है और एग्जिट भी दिखा दिया। एग्जिट पे क्लिक करेंगे तो एग्जिट हो जाएगा। तो अब मैं जनरेट इमेज पे क्लिक करता About. हूँ। Generate image. Image saved successfully to pictures text to image folder. ठीक है, About. Exit. Apps. अब TikTok. हम ये करते हैं, Visual पहले Plus. हम अपना टीटीएस कर लेते हैं। वेट करें। Main. No. Fold. Void. Rec. G2O camera. Extension. Tools. G2O settings. Apps. G2. Select. Feedback. Select. Main. Selected. Open. Select. Uncheck. Main. Selected. Open. Selected. Select TTSN. Select. Uncheck speech rec. Uncheck auto. ماين سلكت TTSN دي أوتو Main. Selected. Uncheck speech record. Uncheck auto T. यार क्या टीटीएस का भी मसला बनना था अभी। TTS rate accept. TTS. G2O plus. Apps. YouTube Pro. G2O plus. TikTok. YouTube. File manager. Back apps.